करता है वो हम आपको बता दें। इस तरह से काम करता है दोस्तों, दिख पा रहा हो। ये हमारा जब कैम सापड़ घूमता है तो इस तरह से दोस्तों, इस तरह से कैम सापड़ जब हमारा चलता है इस ओर, तो इस तरह से ये हमेशा ऐसे ही रहता है। और किसी तरह का जब दिक्कत आता है दोस्तों, जैसे साउंड हमारा करने लगता है, तो ये परफेक्ट तरह से हमारा जब काम नहीं करता है, स्प्रिंग हमेशा इस तरह रहेगा दोस्तों। तो ये हेलो दोस्तों, मैं हूँ हासिम रजार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल साथ। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये हमारा कैम सापड़ है स्प्लेंडर का, जो हमारा नॉर्मल लगता है दोस्तों। इसमें कोई तरह की दिक्कत नहीं आता था, क्योंकि हमारा नॉर्मल रहता था, सिर्फ हमारा वाल काम करता था इसमें। और दोस्तों, आप आज का जितना भी गाड़ी आ रहा है इस तरह से है हमारा, देख पा रहे होंगे ये हमारा स्कूटी है, सुपर एक्सल है, जितना भी गाड़ी है दोस्तों आज के डेट में आ रहा है, सब में डी कंप्रेसर को यूज़ किया गया है। तो दोस्तों, इसमें जब दिक्कत आता है तो हमारा गाड़ी साउंड करने लगता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगता है। तो दोस्तों, एक भाई ने हमको कमेंट किया था हमारा वीडियो देख के, सुपर एक्सल वाला, तो उसका इस तरह से प्रॉब्लम आ गया था और बहुत परेशान हो गया। तो लास्ट में वो इस तरह से करके वो अपना प्रॉब्लम को सोल्व कर लिया दोस्तों। तो आपको बताएंगे आज किस तरह से इसको फिटिंग करना है। जब इसमें साउंड का इशू हो जाता है तो किस तरह से इसको दिक्कत आता है दोस्तों, क्या प्रॉब्लम आने के बाद ये हमारा साउंड करने लगता है। तो आपको बता दें किस तरह से ये फिटिंग करना है। तो आज का जितना भी गाड़ियाँ है दोस्तों, सब में इस तरह से यूज़ किया गया है। और डी कंप्रेसर लगाने का क्या फ़ायदा है वो भी हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो दोस्तों, इसको फिटिंग करेंगे किस तरह से आपको बताएंगे, इसमें प्रॉपर तरह से ध्यान रखना है। तो दोस्तों, इसको फिटिंग करेंगे, सबसे मेन है फिट कैसे करना है वो आपको समझना है दोस्तों। इसमें साउंड जब आ जाता है बहुत तरह का दिक्कत करता है, और इस तरह से साउंड आने के बाद दिक्कत बहुत ज़्यादा उठाना पड़ता है दोस्तों। तो इसको कैसे फिटिंग करना है दिख पा रहा होगा आपको। सबसे पहले इसको हम लगाएंगे इस तरह से, यहाँ पर दिख पा रहा होगा दोस्तों। इसमें 2 होल होता है, एक में हमारा ये डी कंप्रेसर काम करता है और एक में वो। तो यहाँ पर आपको दिखा दे इस जगह पे ये स्प्रिंग है और ये हमारा डी कंप्रेसर है। इस तरह से दोस्तों स्प्रिंग को हम अटैच करेंगे इसमें। यहाँ पर होल है, दिख पा रहा होगा। इस तरह से इसको यहाँ पर अटैच करना है। उसके बाद दोस्तों, ये निप्पल है हमारा, दिख पा रहा होगा, एक बूस है ये, उसको इस तरह से हम यहाँ पर अटैच करेंगे। और ये हमारा स्प्रिंग इस तरह से काम करता है। इस तरह से हो चुका है दोस्तों। इसको फिट करेंगे इसमें। तो ये हमारा दिख पा रहा होगा, इसमें अटैच होता है। और ये हमारा जो है इसमें रोड जो है दोस्तों, इस होल के अंदर जाएगा। तो इस तरह से इसको हम अटैच करेंगे। ये स्प्रिंग जो है हमारा सापड़ के ऊपर रहेगा इस तरह से। यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा इस जगह पे, यहाँ पर रहेगा दोस्तों। इसको इस तरह से होल में हम अटैच करेंगे और यहाँ पर ये बैठ चुका है, दिख पा रहा होगा। और ये इस तरह से काम करता है दोस्तों, ये परफेक्ट तरह से काम कर रहा है। अगर दोस्तों साउंड इसमें किस तरह से आता है वो भी हम आपको बताएंगे। अभी ये हमारा एकदम सही तरीके से काम कर रहा है दोस्तों। ये कंप्लीट हमारा हो चुका है, देख पा रहे हो इस तरह से ये काम करता है। ये हमारा फिट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों, ये वाशर है, दिख पा रहा होगा। एक साइड खड्डा है और एक साइड ऊंचा है दोस्तों। तो ये खड्डा वाला ओर है, अंदर की ओर लगाना है इस तरह से। यहाँ पर देख पा रहे हो इस तरह से ये हमारा अटैच करके रखता है। तो ये वाशर है दोस्तों, ये हमारा डी कंप्रेसर को पकड़ के रखता है, बाहर की ओर आने नहीं देता है। और उसके बाद ये वायरिंग है, देख पा रहे होंगे। और वायरिंग को इसमें हम इस तरह से अटैच करेंगे। वायरिंग को आराम से दोस्तों इस तरह से रख के हम इसमें ठोकेंगे। तो ठोकने से पहले जो डी कंप्रेसर को हम पकड़ के रखेंगे, क्योंकि ऊपर आने का चांस रहता है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से इसको हम पकड़ेंगे इस तरह से हाथ से, और इसको हम आराम से इस तरह से ठोक देंगे। देख पा रहा होगा दोस्तों, ये वायरिंग हमारा बैठ चुका है इसमें परफेक्ट। और उसके बाद ये काम कैसे करता है वो हम आपको बता दें। इस तरह से काम करता है दोस्तों, दिख पा रहा हो। ये हमारा जब कैम सापड़ घूमता है तो इस तरह से दोस्तों, इस तरह से कैम सापड़ जब हमारा चलता है इस ओर, तो इस तरह से ये हमेशा ऐसे ही रहता है। और किसी तरह का जब दिक्कत आता है दोस्तों, जैसे साउंड हमारा करने लगता है, तो ये परफेक्ट तरह से हमारा जब काम नहीं करता है, स्प्रिंग हमेशा इस तरह रहेगा दोस्तों। तो ये हमारा कैम सापड़ जो है दोस्तों, ये कैम सापड़ के ऊपर इसमें चढ़ने लगता है, अटैच होने लगता है। तो इस तरह से क्यों बनाया गया है, जब हमारा इस तरह से होता है दोस्तों, गाड़ी हमारा पहले की गाड़ी बाइक मारता था किक से, और किक मारने में थोड़ा सा टाइट लगता था दोस्तों। तो ये सब गाड़ी में अब नहीं रहा, आराम से किक लगता है और सेल्फ भी आराम से लगता है, कोई तरह की दिक्कत नहीं आता। तो डी कंप्रेसर को इसीलिए यूज किया गया है। अगर स्टार्टिंग करने के टाइम बाइक नहीं मार सकता है दोस्तों, जब रिटर्न आता है तो ये हमारा इस तरह से ऊपर हो जाता है और हमारा वाल को दबा देता है और हमारा कंप्रेसर को वीक कर देता है। तो इस तरह से काम करता है। ये देख पा रहे होंगे परफेक्ट तरह से हमारा ये हो चुका है दोस्तों। इस तरह से जब दिक्कतें आता है, भाई लोग बहुत परेशान होते हैं।
तो दोस्तों ये कोई बड़ा काम नहीं है, आप इसको समझ सकते हैं किस तरह से ये काम करता है। देख पा रहे होंगे ये हमारा कंप्लीट फिट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से ये काम करता है। इसको हम फिटिंग करेंगे गाड़ी के ऊपर। तो कैम शापर जो है दोस्तों इसी तरह से काम करता है। और हमारा डीकम्प्रेसर वाला जितना भी गाड़ियाँ भी आ रहे हैं सब में इसी तरह सिस्टम होता है दोस्तों। थोड़ा थोड़ा चेंजेस रहता है, बाकी काम परफेक्ट इसी तरह से करता है। तो दोस्तों ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं।